खंडवा में एलजी प्रेमियों के लिए खुश खबर। अब खंडवा जिले का एकमात्र ऑथराइज्ड एलजी शोरूम एलजी शॉपिंग सेंटर प्लाजा मोगढ़ थाना रोड नेहरू स्कूल के सामने खंडवा लेकर आया है आपके लिए एलजी के सभी प्रोडक्ट्स की विशाल रेंज। आपका हर पसंदीदा एलजी प्रोडक्ट यही मिलेगा। आप संपर्क करें 9425188451 और 9244317503। मारने ले, मार उसको। ये मारते हैं, मारते हैं। क्या नाम है आपका जी? कहाँ रहते हो आप? अच्छा, क्या हो गया था यहाँ पर का? इनको मार रहे हो क्या? अच्छा, तो कुछ हिंदू मुसलमान का बता रहे थे ये वो? ऐसा कुछ नहीं। हम तो सख्त में रहते, हमको कोई परेशानी नहीं और कोई वो नहीं। कोई परेशानी कॉलोनी में आपको किसी से? नहीं, सब अच्छे से रह रहे हैं? हाँ, हम लोग तो सब अच्छे से रहते हैं। ठीक, क्या नाम है दादी आपका? मेरा तो आपा बोलते इनका मुद्दा उठाते हैं ये लोग। हिंदू मुसलमान सब मिलके रहते हैं। आज कितने सालों से हमारे साथ रह रहे हैं। यहाँ आपा भी बहुत सालों से रह रहे हैं। बिना मतलब का उन्होंने हिंदू मुसलमान का मुद्दा उठाया है। हमने तो बीच बचाव करा है। सिर्फ मेरा नाम रेशमा है, वो घड़ी घड़ी नाम ले रही है मेरा रेशमा। कोई किसी को मेरा कोई उसमें वो नहीं है, सिर्फ मैंने बचाया उनको, तो उसने मेरा झूठा नाम वहाँ पे लिखवाया है। अच्छा, मतलब कॉलोनी एक जगह रहते हो तो इसलिए तुम आपने बीच बचाव करा है। ये अपाई उसकी माँ को कैंसर हुआ है। आज कितने टाइम से वो कीमो ले रही है, तो हमने बचा के क्या गलत किया? और वो हिंदू मुसलमान का मुद्दा उठा रही है। इसमें हिंदू मुसलमान का मुद्दा क्या होता है सर? आप ही बताइए। हम तो न्याय के लिए लड़ रहे हैं, कोई गलत चीज के लिए नहीं लड़ रहे। तो आप लोग क्या चाहते हैं? हम सिर्फ न्याय चाहते हैं और पुलिस वालों ने न्याय भी किया है, उसको जेल पहुंचाया है। लेकिन वो अभी भी उसके घर वाले ये कह रहे हैं कि वो आता है छूट के, उसके बाद इन सबको देखा जाएगा। ये गलत बात है ना? धमकियां दे रहा है, धमकी भी दे रहे हैं। छोटी छोटी बच्चियां हैं, उनके सामने ये कपड़े ऊपर करता है, ये गलत बात है कि नहीं? अच्छा, कौन है ये जो करता है? क्या नाम है? क्या नाम है? इसका नाम अनवर है। अगर ये किन्नर है, किन्नर का हम बिल्कुल सत्कार करते हैं, उसका अपमान नहीं करेंगे। लेकिन एक किन्नर के नाम पे यहाँ मोहल्ले में ऐसी गंदी हरकत कर रहा है, छोटी छोटी बच्चियों पे क्या असर पड़ेगा? आप ही बताइए। हमारी इतनी सी कन्या होने जिनको ये सब ये उतार के ये दिखाता है, ये गलत बात है कि नहीं? हमने बाकी कई बात नहीं, ना कोई हिंदू है ना कोई मुसलमान है, ऐसी कोई बात ही नहीं। मुसलमान का कोई झगड़ा नहीं है। बिना मतलब उसने ये झूठी वहाँ पे अफवाह फैलाई है, ये गलत बात है। सब मुस्लिम समाज हमारे साथ, हिंदू समाज सब एक साथ